गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन। तो आइए आज जो है हम लोगों को पोएट्री सेक्शन में चैप्टर नंबर 3 आज हम लोगों को ये पढ़ना है। ब्लो ब्लो दाउ विंटर विंड। ठीक है, ठंडी हवा तुम जोर जोर से बहो। ठीक है, ब्लो ब्लो दाउ विंटर विंड। तो इसमें जो है कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, हार्ड वर्ड, उसको आप सबसे पहले कर लेंगे। उसके बाद से आगे इसमें पढ़ा जाएगा। तो देखिए वर्ड स्पेलिंग में पहले इसमें दिया है दाउ। ठीक है, दाउ यहाँ भी दिया है। दाउ जो है इसका मतलब होता है तुम। इसको तुझे भी कह सकते हैं। ठीक है, दाउ इसका प्रयोग तू भी इसका हिंदी होता है और इसका प्रयोग पोएम में ही किया जाता है। आर्ट में इसको कला होता ही है, आर्ट, लेकिन इसका मतलब चालबाजी भी होता है। इनग्रेटिट्यूड मीन्स होता है अकृतज्ञता। अकृतज्ञता क्या है? THY दाई। दाई मीन्स होता है तेरा या तुम्हारा। ये भी पोएम में ही इसका वर्ड का इस्तेमाल करते हैं हम लोग। इसके बाद दिया है कीन, KEEN। कीन का मतलब होता है पैना या तेज। इसके बाद से लिखेंगे रूड, RUDE, रूड। रूड मिस हो जाएगा असभ्य या इसको गंवार भी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है होली। होली मीन्स होता है कांटेदार। इस पोएम में इसका मतलब होगा कांटेदार पत्तियों। वाला, हरा भरा वन। ओके, इसके बाद से लिख लेंगे HEIGHI हो। इसका मतलब हो जाएगा संगी, मतलब झुंड में गाने वाला, संगी के हित के लिए गाने। FEIGHING, फीन होगा, यहाँ एन हो जाएगा। फीलिंग भी होता है बहाना। इसके बाद होगा FOLLY, फॉलिंग। फॉलिंग मीन्स हार या विफल होता है, विफलता। ओके, इसके बाद लिखेंगे जोली, JOLLY, जॉली। जॉली मीन्स होता है मौजी, मनमौजी जिसको कहते हैं, या विनोदी, काफी खुश होना, आनंदित होना।
इसके बाद से लिखेंगे फ्रिज, FREEZE, फ्रिज। फ्रिज मीन्स होता है जम जाना। BITTER, टीटर। टीटर मीन्स होता है कड़वा या तीखा, कड़वा या तीखा। इसके बाद से लिखेंगे DOST, टोस्ट। ठीक है, इसका मतलब हो गया तुम, ये फ्रेज है, तुम करते हो। ये जो है वर्ड फॉर्म में इसका पहले इसका इस्तेमाल किया जाता था पुराने वर्ड्स में। बाइट, BITE, बाइट। बाइट मीन्स होता है दांत से काटना, दांत से काटना। इसके बाद लिखेंगे STING, स्टिंग। स्टिंग मीन्स होता है डंक मारना। ओके, तो ये थे कुछ हार्ड वर्ड्स, इसे आप लोग नोट कर लेंगे और उसके बाद से स्क्रीन पे इसे लिख लेंगे। तो इसके बाद से हम लोग जो है इसका क्वेश्चन आंसर करेंगे एक एक करके। तो आज तक इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।